अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद सामिईन व नाज़रीन, आपका हमारे चैनल पर इस्तकबाल है। आज हम बारिश के लिए कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए उसको आज हम सीखेंगे। बारिश के लिए हमें ये दुआ पढ़नी चाहिए और इस दुआ के ज़रिए हम अल्लाह तबारक व तआला से बारिश तलब करें। दुआ ये है, अल्लाहुम्मा अगिथना, अल्लाहुम्मा अगिथना, अल्लाहुम्मा अगिथना। इस दुआ को 3 मरतबा हमें पढ़ना है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी वीडियो आपको आसानी के साथ मिलती रहे।